name is Mohit and today I am going to explain you the working of 4-stroke CI engine. बेसिकली ये जो डायग्राम है ऐसा इंजन का ही था बट ऑलमोस्ट सेम है, तो क्यों ना इसमें ही बता दिया जाए कि इन सी आई इंजन मीन्स की डीजल इंजन और ऐसा इंजन मीन्स पेट्रोल इंजन. सी आई इंजन और पेट्रोल इंजन ऑलमोस्ट सेम है, हल्के फुल्के कुछ डिफरेंसेस हैं वो मैं आपको क्लियर कर दूंगा. इन सी आई इंजन जो ये पार्ट है ये फ्यूल इजेक्टर है बट इन ऐसा इंजन ये जो पार्ट होता था वो स्पार्क प्लग होता था. ये जो पार्ट है इन सी आई इंजन ये फ्यूल इजेक्टर होगा और इन ऐसा इंजन में ये जो पार्ट होता है वो हमारा स्पार्क प्लग होता है. ठीक, इसमें भी 4 स्ट्रोक होते हैं, जैसे हमें नाम से ही सुन के पता लग रहा है 4 स्ट्रोक सी आई इंजन. इसमें भी 4 ही स्ट्रोक होते हैं. फर्स्ट स्ट्रोक क्या होता है? सक्शन और चार्जिंग स्ट्रोक. सेकंड स्ट्रोक क्या होता है? कंप्रेशन स्ट्रोक. थर्ड स्ट्रोक क्या है? एक्सपेंशन स्ट्रोक एंड वर्किंग स्ट्रोक. एंड द लास्ट वन दैट इज एग्जॉस्ट स्ट्रोक, फोर्थ वन. सो इन फर्स्ट स्ट्रोक क्या होता है? सक्शन स्ट्रोक में क्या होता है? इसके कुछ पार्ट्स होते हैं जो मैं आपको क्लियर कर दूं. ये जो पार्ट है ये इनलेट वेल्व है, मीन्स आईवी, जहाँ से एयर एंटर होती है सिलेंडर में. ये जो पार्ट है एग्जॉस्ट वेल्व से क्या होती है? जो अनवांटेड गैसेज होती हैं जो हमें ज़रूरत नहीं होती हैं वो गैसेज इससे लिबरेट होती हैं, इससे पास आउट होती हैं, सिलेंडर से पास आउट होती हैं. ये क्या हमारा सिलेंडर है जहाँ पे कंबक्शन होता है. ये जो पार्ट है हमारा पिस्टन है जो कि एयर फ्यूल मिक्सचर को कंप्रेस करता है, जिसकी वजह से प्रेशर और टेम्परेचर इंक्रीज होता है और कंबक्शन प्रोड्यूस होता है. ये जो वर्टिकली ये जो वर्टिकली रॉड है ये हम कहेंगे कनेक्टिंग रॉड का बेसिकली क्या काम होता है? कनेक्टिंग रॉड का ये काम होता है कि पिस्टन और क्रैंक को आपस में जोड़ने का काम होता है. कनेक्टिंग रॉड पिस्टन और क्रैंक को जोड़ती है. ये आपको पता ही है क्रैंक है, और ये जो है हमारा क्रैंक, ये जो हमारा क्रैंक केज है. जनरली पिस्टन जो होता है वो हमारा बीडीसी पे होता है, और ओके पिस्टन हमारा बीडीसी पे होता है. बट जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ मूव करेगा, तो यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट होगा. वैक्यूम क्यों क्रिएट होगा? क्योंकि यहाँ पे लो प्रेशर होगा. जैसे ही पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ मूव करेगा तो वैक्यूम क्रिएट होगा, जिसकी वजह से प्रेशर जो है बहुत लो हो जाएगा एज कम्पेयर टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर. तो इसकी वजह से जो इनलेट वाल्व से एयर जो है इंट्रोड्यूस होगा इन सिलेंडर. एयर इंट्रोड्यूस हो गया. फर्स्ट स्ट्रोक हमारी यहीं कंप्लीट होता है. अब आता है सेकंड स्ट्रोक में क्या होता है? सेकंड स्ट्रोक में अब जैसे ही बीडीसी से टीडीसी की तरफ ये पिस्टन जाएगा, यहाँ पे जो एयर कंटेंट पहले से मौजूद है उससे ये पिस्टन फोर्स लगाएगा तो प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, और हम देख रहे हैं कि एरिया जो है डिक्रीज कर रहा है, एरिया डिक्रीज कर रहा है, प्रेशर इंक्रीज कर रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है. जब ये सब इंक्रीज करेगा तो अभी है ये क्या हमारा फ्यूल इजेक्टर है, तो इससे हम क्या करेंगे? फ्यूल इजेक्ट करेंगे, हल्का सा फ्यूल इजेक्ट करेंगे. जब फ्यूल इजेक्ट करेंगे तो कंबक्शन होगा. अभी सब होगा थर्ड स्ट्रोक में क्या होगा? थर्ड स्ट्रोक क्या? एक्सपेंशन. जब पिस्टन हमारा टीडीसी ऊपर है, एरिया बिल्कुल डिक्रीज है, प्रेशर बिल्कुल इंक्रीज है और टेम्परेचर भी इंक्रीज है, तो इसमें हम फ्यूल इजेक्ट करेंगे. तो क्या होगा? एयर तो वैसे ही हॉट है और इसमें हम फ्यूल इजेक्ट कर रहे हैं. फ्यूल क्या इजेक्ट कर रहे हैं? डीजल डाल रहे हैं. तो डीजल डालेंगे तो उसको तुरंत डालते ही कंबक्शन होगा डीजल का, तो पावर लिबरेट होगी. पावर जो प्रोड्यूस होगी वो पावर पिस्टन को डाउनवर्ड डायरेक्शन में हेल्प करेगा ताकि पिस्टन डाउनवर्डली मूव हो सके. मीन्स पिस्टन पे डाउनवर्डली फोर्स लगाएगा ताकि पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ मूव कर सके. ये हमारा थर्ड स्ट्रोक विच इज नोन एज एक्सपेंशन स्ट्रोक,
और वी कैन से दैट द वर्किंग स्ट्रोक, फोर्थ स्ट्रोक क्या है, जब ये पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की तरफ जाएगा तो जो बची खुची गैसेज होंगी, जो अनवांटेड गैसेज होंगी, वो हमारे एग्जॉस्ट से पास आउट हो जाएंगी, इसमें एग्जॉस्ट से पास आउट हो जाएंगी। फोर्थ स्ट्रोक में क्या होगा, जो इनलेट वाल्व जो होगा वो क्लोज रहेगा, बट बट जो एग्जॉस्ट वाल्व जो होगा वो ओपन रहेगा, और यहाँ से जो बची कुची गैसेज होंगी वो बाहर निकल जाएंगी। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर समझ आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब